की सरकार है, लौड़ा का सरकार है। आज हम बात करने वाले हैं हमारे ही देश की सबसे खूबसूरत लौंडिया की। भाई ये इतनी खूबसूरत है कि इसको देख देख के हमारे देश के लौंडों का पानी निकल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं लेकर ऋषभ भैया का नाम। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? समझ रहे हो तो ठीक है, नहीं समझ रहे तो भाई समझ जाओगे कि हम बात किसके बारे में करने वाले हैं। भाई तो बात करने वाले हैं भाई अंसारी भोपिया भोसड़ी अंपारी भोसड़ी की क्या नाम है भाई, सोफिया अंसारी के बारे में। तो भाई एक झलक देगी लो लौंडिया की। भाइयों सच बताना इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा क्या लगा? मेरे को तो भाई इसका अरे भाई कुछ नहीं भाई। अगर आपको अभी भी लगता है इस साली का कंटेंट ठीक है तो सालों तुम भोसड़ी वाले हो, तुम मानर चौथ हो सालों। इस मानर चौथ को ना, ये साला हमारे देश में कीड़ा पनप रहा है भाई, इसको मिटाना ज़रूरी है। तो भाई मैं ये नहीं बोला कि इसको हेट करो, कमेंट में गाली दो, बट मैं ये बोल रहा हूँ भाई इसको सपोर्ट तो मत करो कम से कम। सालों तुम्हारा खड़ा हो जाता है सालों का। भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। तरमा की जरा इस वीडियो पर आप एक नज़र डाल कर देखिए ना, आपका क्या ही बोलूँ भाई, आप पहले देखो। You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. भाई इसका हाथ इसकी गांड पे और गांड इसकी हाथ पर है भाई, देख रहे हो भाई। लड़की कहता ही जहर है भाई। ओ भाई साहब फैन जो है कर करो हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश। तो गाइस चलते हैं, आज के लिए बस इतना ही और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में भाई। तो भाई थोड़ा बहुत सपोर्ट कर देना भाई, 2-3 लाइक आ जाए भाई, उसमें ही भाई बहुत कुछ है। म्यूजिक